ये राजा की सील है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। इसको राजा की सील है और ये वन फील में लगती है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये चूड़ी वाली सील नहीं है, ये खांचे वाली सील है। तो ये जो है इसमें चूड़ी वाली सील है। तो बेटर यही है कि कोई भी लगाए तो इसको लगाएं, ये सबसे बेटर अच्छी क्वालिटी की है और बढ़िया सील बवर सील है, अच्छी सील है। इसको जब भी लगाए तो इसे लगाए, ताकि चूड़ी वाली ना लगाए। चूड़ी वाली बेकार हो सकती है और जिससे लगानी नहीं आती वो चूड़ी वाली का यूज करते हैं और हम लोग इस सील का यूज करते हैं ताकि आराम से कड़ा लग जाए। तो सबसे बेटर और सबसे अच्छी यही रहती है। और आप कभी भी सील लगाते हो तो यही लगाएं, चूड़ी वाली ना लगाएं। सबसे बेटर और अच्छी क्वालिटी की है।